आजकल अगर गुरुजी शिष्यों की थोड़ी परीक्षा ले लें तो शिष्य थोड़े दिन बाद कहने लगते हैं, बोले गुरुजी में अब वो बात नहीं बची। हमारे वृंदावन के एक महान संत, आप लोग कभी वृंदावन जाओ तो बांके बिहारी की परंपरा के एक आचार्य हुए श्री रसिक देव जी महाराज। श्री रसिक देव जी महाराज जी वो कहते थे, भाग्य बड़ो वृंदावन पायो। हम पर ठाकुर जी की कितनी कृपा है जो हमें वृंदावन मिला। भाग्य बड़ो वृंदावन पायो। महाराज जी गुरुजी ने इतनी परीक्षा ली थी, आश्रम में रहते थे। गुरुजी ने कहा इसको पक्का चेला बनाना है, पक्का शिष्य बनाना है। गुरुजी ने कहा तो शिष्यों से कहा, बोले सुनो तुम आकर इसके सामने मेरी मुझसे इसकी शिकायत करना। हाँ गुरुजी। शिष्य जाते और जाकर रसिक देव जी की शिकायत करते। अब पहले तो 2-4 दिन में कभी शिकायत आती थी, रोज रोज शिकायत आने लगी। तो गुरुजी ने कहा तेरी रोज रोज की शिकायत सुन सुनकर मैं तंग आ गया, एक काम कर आश्रम से निकल जा बाहर, अब आश्रम में नहीं रहना। हाथ जोड़कर कहा, गुरुदेव हमको आश्रम से मत निकालो, हम आपके बिना रह नहीं पाएंगे, हम रह नहीं पाएंगे गुरुदेव। जैसे ही कहा, गुरुदेव ने कहा खबरदार मेरी आज्ञा है, आश्रम से बाहर निकल जा। गुरुजी ने कहा है, तुरंत अपने वस्त्र उठाए और आश्रम से निकल गए। महाराज जी यमुना जी के तट पर जाकर रोते, लता पता कुंज गहबर यमुना जी सबको प्रणाम करते। हमारे गुरुदेव छूट गए, हमको कुछ नहीं चाहिए ठाकुर जी, केवल गुरुदेव चाहिए। अब गुरुदेव मुख भी नहीं देखना चाहते। आश्रम का एक बालक आता, उसको पैर पकड़कर कहा, भैया अब गुरुजी की सेवा कौन करता है? कहा अमुक अमुक करता है। बोले सुनो गुरुजी के वस्त्र कौन धोता है? कहा कोई नहीं धोता, अब तो गुरुजी खुद धोते हैं। हाथ जोड़कर कहा, सुनो गुरुजी से जाकर हमारा नाम मत लेना, जाकर कहना गुरुदेव आपके वस्त्र आप धोते हो, ये वस्त्र की सेवा हमें दे दो, हम आपके वस्त्र धोया करेंगे। और आप इतना करना, हमारा नाम मत लेना, जाकर गुरुदेव से कह देना कि ये दास सेवा करेगा तो आप ले लिया करो और लाके हमको यमुना जी के तट पर दे दिया करो, हम वस्त्र सेवा करेंगे। जाकर कहा, महाराज जी आप वस्त्र धोते हैं, अब ये वस्त्र की सेवा हमको दे दो। महाराज जी ने कहा ठीक है धो। इसी कलयुग की घटना है और ज्यादा नहीं, लगभग 300-350 वर्ष पुरानी है हमारे श्री वृंदावन की कथा। वो वस्त्र देने लगे। वो वस्त्र जैसे गुरुदेव के धुलने के लिए आए, महाराज जी रसिक देव जी हृदय से लगाए, वस्त्रों को देख देख कर रोते, ऐसा लगता मानो गुरुदेव ही आ गए। व्यवस्थित धोएं, पवित्र करें, भेज दें। कई दिनों तक गए। एक दिन गुरुजी ने जब वस्त्र पहने तो उनको आभास हो गया, बोले इनमें किसी के हाथ लगे हैं जो मेरे निकट बहुत रहता था। उसे बुलाया जो ले जाता था, कहा इधर आओ। कहा कान खोल कर सुन लेना, सही सही बताना, ये वस्त्र धोता कौन है? अगर तुमने झूठ बोला तो मैं तुम्हें श्राप दे दूंगा। घबराया, घबरा कर कहा महाराज जी क्षमा करना, हम नहीं धोते, तो आपका चेला रसिक देव धोता है। अब तो क्रोध में लाल हो गए महाराज, अब भी मेरा पीछा नहीं छोड़ रहा, आश्रम से निकाल दिया। उससे जाकर कहा सुनो इसी समय जाकर रसिक देव से कह दो कि वृंदावन छोड़कर चला जाए। जाकर कहा रसिक देव जी गुरुदेव की आज्ञा है, आश्रम छोड़ा तो छोड़ा, वृंदावन छोड़कर चले जाओ, इस वृंदावन की भूमि को छोड़ दो। अब महाराज गुरुजी की वाणी थी, वृंदावन छोड़ दिया और वृंदावन को छोड़कर मथुरा चले गए। और जैसे मथुरा गए विश्राम घाट पर रहने लगे, रो रहे। वृंदावन भी छूट गया, आश्रम भी छूट गया। अब लोग आते यमुना स्नान करने विश्राम घाट पर, तो लोग चढ़ावा चढ़ा जाते, रसिक देव जी इकट्ठा करते और मथुरा का एक वैश्य, एक बनिया सेठ जाता महाराज जी का दर्शन करने, तो उनको बुलाकर कहते, बोले देखो गुरुदेव क्या जा रहे हैं? हाँ। बोले देखो ये जो चढ़ावा आया है हम महीने भर इकट्ठा करते हैं, ये चढ़ावा ले जाओ और गुरुदेव को जाकर दे देना, ठाकुर सेवा में लगा देंगे, वो ठाकुर जी की सेवा में लगा देंगे। बंधु जैसे उन्होंने कहा
तो जाएं और कहा महाराज जी हम कुछ दान देना चाहते हैं। महाराज जी ने कहा अच्छा कोई बात नहीं, 2 दान। तो महाराज जी को दान देने लगा। अब महाराज जी ठाकुर जी का उत्सव करने लगे। अब कई बार आए और दान दे जाए, तो एक दिन महाराज जी को संदेह हो गया। महाराज जी ने विचार किया, बोले ये सेठ बड़ा चतुर बन रहा है, इतना दान कहां से लेके आता है करने के लिए, हर महीने ले आता है। महाराज जी ने बोला सेठ इधर आ। कहा महाराज जी आ गया। बोले ठीक ठीक बताइए कि कहीं और से लाता है, अगर ठीक नहीं बताया तो मेरे कोप का भाजन बनना पड़ेगा। कहां से लाता है? हाथ जोड़कर कहा महाराज जी मैं नहीं लाता, आपका चेला है रसिक देव, मथुरा में विश्राम घाट पर पड़ा है, वो देता है। अब तो क्रोध आ गया। कहा मैंने आश्रम छोड़ाया, वहां भी पीछा नहीं छोड़ा, वृंदावन छोड़ाकर मथुरा चला गया, अभी पीछा नहीं छोड़ रहा। सेठ से कहा सेठ जाकर कह देना इसी समय रसिक देव से, गुरुजी की आज्ञा है इसी समय ब्रजमंडल को छोड़कर ब्रजमंडल की सीमा से बाहर चला जाए। जाकर सेठ जी ने कहा रसिक देव गुरुदेव की आज्ञा है, अब ब्रजमंडल छोड़ के जाना पड़ेगा। अब तो रोने लगे, हमको वृक्ष छोड़कर जाना है पर गुरुजी की आज्ञा है। आहा चले गए वृक्ष छोड़कर। और हमारे मध्य प्रदेश का एक भाग बुंदेलखंड, छतरपुर के पास एक स्थान है बुंदेलखंड में, वहां आ गए। अब तो रोते रहते, वृंदावन छूटा, मथुरा छूटा, गुरुदेव छूटे, ब्रज छूटा, अब तो बस रोते रहते गुरुजी की आज्ञा। कई वर्ष हो गए, गुरुदेव भगवान बुंदेलखंड की यात्रा पर आए और सेवा करने का ऐसा प्रताप उनको मिला सरकार कि गुरुजी बुंदेलखंड आए, उनको एहसास हो गया कि गुरुदेव इस समय बुंदेलखंड की भूमि पर आ गए। गुरुदेव भगवान बुंदेलखंड आ गए। अब तो गुरुदेव प्रातः काल हाथ पर दिया जलाकर, दीपक जलाकर जाएं। ओरछा में वैत्रवती गंगा है, आप लोग ओरछा गए होंगे। ओरछा में राम राजा सरकार हैं और वहां वैत्रवती गंगा है। तो हाथ में दीपक लें और दीपक के उजियारे में जाएं। अब कहां तो रसिकदेव जी बैठे हैं और कहां गुरुदेव हैं, पर हाथ में दीपक लगा के जाएं। एक दिन हवा बहुत तेज चल रही, दीपक बुझ गया तो गुरुदेव को वृक्ष की टहनी की लग गई। जैसी वृक्ष की टहनी की गुरुदेव को लगी, करहा उठे रसिकदेव जी और रसिकदेव जी ने कहा गुरुदेव को लग गई। जाकर लोगों से कहा गुरुदेव को देखो, गुरुजी के सिर में चोट आ गई। और जैसे ही कहा, जाकर कहा महाराज जी आपको चोट आई? महाराज जी कहते मैं तो अकेला था, तुझे कैसे पता चला? उन्होंने कहा आपके चेले रसिकदेव को पता चल गया। तो कितना क्रोध आया। यहां भी पीछा नहीं छोड़ रहा, यहां भी मेरा पीछा नहीं छोड़ रहा। लौट कर वृंदावन चले गए और जैसे वृंदावन गए, महात्माओं ने समझाया, हे महाराज जी इतने कठोर मत बनो, तुम्हारा चेला कितनी सेवा कर रहा है, फिर भी उसकी सेवा को स्वीकार नहीं कर रहा। सेवा स्वीकार करो। किसी की नहीं सुनी उन्होंने। वृंदावन गए और वृंदावन में आप लोग बांके बिहारी जाएं तो बांके बिहारी के पास में गोरीलाल कुंज है, हमारे पूज्य गोरीलाल कुंज वाले महाराज। वहां श्री गोरीलाल बिहारी बिहारी जी सरकार है, महाराज जी वहीं रहते थे। और वहां जब वो गए तो ठाकुर जी की सेवा में जब हो गए तो ठाकुर जी श्री प्रिया जी, श्यामाजू और श्याम सुंदर दोनों रो रहे। ठाकुर जी के नेत्रों से अश्रु गिर रहे, ठाकुर जी रो रहे। हाथ जोड़कर पूछा, जय जय क्या बात है, आपकी सेवा में कछु चूक हो गई? मैं एक दिन तक वृंदावन को छोड़ के गए हो तो कछु सेवा में चूक है गई, क्यों रो रहे हो? ठाकुर जी कहा कह रहे, महाराज जी हमारी सेवा में कोई चूक नहीं हुई, पर रसिक देव की इतनी परीक्षा मत लो। क्यों इतनी परीक्षा ले रहे हो? आपने आश्रम छोड़ा दिया, वृंदावन छोड़ा दिया, मथुरा छोड़ा दिया, ब्रज छोड़ा दिया और वहां भी आपकी याद कर रहा। सब महात्मा कह रहे स्वीकार कर लो, नहीं करा आपने। आज ठाकुर जी कह रहे स्वामी जी हमारी आज्ञा है, रसिक देव को वापस वृंदावन बुला लो। और जैसे ही ठाकुर जी ने कहा, श्री गुरुदेव भगवान नाचने लगे। आहा, बस यही दिन सुनने के लिए मैं प्रतीक्षा कर रहा था।
लोगों ने कहा रसिक देव को वापस ले आओ, मैं नहीं लाया। महात्माओं ने कहा मैं नहीं लाया। मैं सुनना चाहता था कि जिस दिन ठाकुर जी कहेंगे उस दिन रसिक देव को वृंदावन लेकर आऊंगा। और रसिक देव को बुलाया, दौड़कर रसिक देव जी आए, हृदय से लगा लिया, रोम रोम पर बलिहारी जा रहे हैं। रसिक देव, संसार जिन्हें याद करती है उन ठाकुर जी ने तुझे वृंदावन बुलाया। मैंने ब्रजवास नहीं दिया, ब्रजवास वृंदावन बिहारी लाल ने दिया। और उन्हीं रसिक देव जी ने ये पद लिखा, भाग्य बड़ो वृंदावन पायो, भाग्य बड़ो वृंदावन पायो, भाग्य बड़ो वृंदावन पायो, भाग्य बड़ो जारज को सुर नर मुनि वंशित, जारज को सुर नर मुनि वंशित, विधि शंकर सिर नायो, विधि शंकर सिर नायो, भाग्य बड़ो वृंदावन पायो, भाग्य बड़ो, भाग्य बड़ो वृंदावन पायो। क्यों? श्यामा श्याम जो बेरत दो, श्यामा श्याम जो बेरत दो, सखी समाज मिलायो, सखी समाज मिलायो, पर भाग्य बड़ो वृंदावन पायो, भाग्य बड़ो वृंदावन पायो। भैया श्री रसिक बिहारी की गति पाई, धनी धनी लोक कहायो, भाग्य बड़ो वृंदावन पायो। इसलिए हमारा वृंदावन और ब्रजमंडल आहा साक्षात जहां श्यामा श्याम जो युगल जोड़ी के रूप में विचरण कर रहे हैं। महाराज जी वृंदावन में ब्रज रज में आप ब्रज की रज को देखेंगे, उसमें दो कण चमक रहे हैं, दो कण चमक रहे। किसी वैष्णव से पूछा प्राणनाथ इसमें दो कण चमक रही है कौन है? तो क्या कहते हैं? बोले एक श्यामाजू है और एक हमारे श्याम सुंदर जी, दो ही। उस वृंदावन में सुखदेव जी कह रहे ब्रजवासी भगवान को इतने प्रिय। इसलिए भैया कोई ब्रजवासी आपको स्वीकार कर ले तो समझो ठाकुर जी ने कृपा कर दी। हाँ बस अभी दे रही है कि ब्रजवासी ने स्वीकार नहीं किया,